अकॉर्डिंग हम मॉडिफाई कर सकते हैं प्रोग्राम को, और अपने नीड के अकॉर्डिंग हम फ्लेक्सिबिलिटी ला सकते हैं। एनसी मशीन्स में जो भी ऑपरेटर होते हैं वो स्किल्ड ऑपरेटर्स होने चाहिए, जबकि सीएनसी मशीन्स में कम स्किल ऑपरेटर यानी लेस स्किल्स ऑपरेटर भी इस्तेमाल में लाए जा सकते हैं। एनसी मशीन्स की कीमत कम होती है कंपैरेटिवली सीएनसी मशीन्स की, क्योंकि सीएनसी मशीन्स कंप्यूटराइज्ड ऑपरेटेड होती है, इसलिए ये एनसी मशीन के कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा महंगी होती है। और इनका मेंटेनेंस यानी एनसी मशीन्स का मेंटेनेंस बहुत कम होता है, जबकि सीएनसी मशीन्स का मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा होता है। एक बड़ा ड्रॉबैक जो एनसी मशीन में आता है वो ये कि इसमें प्रोग्राम जो होते हैं वो स्टोर नहीं होते हैं, जबकि सीएनसी मशीन्स में हम प्रोग्राम को स्टोर कर सकते हैं। इसी वजह से हमारी जो एनसी मशीन्स पर जो एक्यूरेसी होती है वो थोड़ी कम होती है, यानी इसमें इतना ज़्यादा एक्यूरेट डेटा नहीं मिलता, जबकि सीएनसी मशीन्स में एक्यूरेसी बहुत हाई एक्यूरेसी रहती है। और एनसी मशीन्स में जो हमारा जॉब का एग्जीक्यूशन टाइम होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है कंपैरेटिवली सीएनसी मशीन्स में।